ये है दुनिया का सबसे बड़ा बर्ड, ऑस्ट्रिच। तेज दौड़ता है और डिजर्ट का असली किंग है। इसकी आंख इंसान से भी बड़ी है, परफेक्ट फॉर स्पॉटिंग डेंजर। सबसे बड़ा बर्ड एग, एक ऑस्ट्रिच का अंडा लगभग 2 डजन चिकन के बराबर। फ्लाइंग नहीं, लेकिन दौड़ने में एक्सपर्ट, 70 किलोमीटर फुलान तक की स्पीड। ये मोस्टली प्लांट्स और छोटे इंसेक्ट्स खाता है। डिजर्ट का परफेक्ट सर्वाइवल। ऑस्ट्रिच, नेचर का अल्टीमेट एथलीट, इनक्रेडिबल, अमेजिंग, अनस्टॉपेबल।